अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। करन दे जी आ पक्खा मेरे को सर इहदा ना मैं बदलन लगा बैरंग। इहदा बैरंग भी बदलन लगा तो इहदा भी बदलन लगा। बैरंग मैं बदलना छेनी दे नाल है। कूलर मेरे को है वे अज कूलर की हुण मैनूं लोड़ सी ठीक है। दोस्त अपना इलैक्ट्रीशियन कूलर लैके गया है। हम जो मैंने लोड़ है मैंने फोन किया ना मेरी दुकान बंद है लिहाजा फिर मैंने छेनी के नाल बैरंग लाना पैना। छेनी का किवें लाना पक्खे का मैं बैरंग लाने लगा इस तरीके अगर तुहाडे कोल कूलर है तो ठीक है नहीं तो इस तरीके ला सकते अखली बैरंग सट वाजी बहानी है। हेलो सर बिस्मिल्लाह। हेलो सरकार बैरंग लग गया। बैरंग बहुत जाम है। ऐसे तरह मेरे को दूसरा एक पक्खा इधर भी बैरंग लाना। रहमान रहीम बैरंग सारे दोवें लग गए ने ठीक है। कूलर अगर तुहाडे कोल है तो ठीक है नहीं है आ चेक करो छानी थोड़ी ते जिहदे कोल बैरंग लाने ने ठीक है। इस तरीके नाल तुसीं बैरंग ला सकते अल्लाह दे वाले।